हेलो दोस्तों, आरजी कूल में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का जो पल्सेटर है वो स्लिप कर जा रहा है, मतलब कपड़ा लोड नहीं ले रहा है, स्लिप कर जा रहा है। तो देखेंगे इसका कैसे सॉल्यूशन होगा। जैसे वीडियो आप देख सकते हैं, देखिए ये स्लिप कर रहा है, ठीक है। इसका हल्का सा भी लोड देने पे ये स्लिप कर जा रहा है, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन कैसे करना है इसको हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो नए हैं, मेरे चैनल में पहली बार आए हैं, तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल के ऑल वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर ले, ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और सबसे पहले आप मेरा वीडियो देख पाएँ। तो जैसे देखेंगे यहाँ भी फ़िलहाल हम निकालने की कोशिश कर रहे हैं इसको। तो इसको देखेंगे क्या दिक्कत है इसमें प्रॉब्लम दो तरह से आता है। जैसे गियर बॉक्स भी कभी ख़राब हो जाता है या कभी पल्सेटर स्लिप कर जाते हैं। पल्सेटर स्लिप हो जाएगा जिसके वजह से या ओवर साइज होता है या टूट जाता है, तो इस तरह से स्लिप होने लगता है। तो जैसे आप देखेंगे इसमें एक बूश लगा हुआ है, तो ये बूश इसका टूट गया है और ये 4 हिस्सा में टूटा हुआ है। तो इसको आपको निकाल लेना है। तो जैसे आप देखेंगे कि ये बहुत आसानी से निकल जा रहा है, लेकिन ये हर मशीन में ऐसा नहीं होता है। तो आपको काफ़ी दिक्कत से निकालना होगा, बाकी मेहनत करना होगा। क्या है कि पूरा तरह से जाम होता है तो आसानी से बाहर नहीं आता है, तो आपको निकालना होगा उसको। उसके बाद देखेंगे ये नया वाला पीस है, ये आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएगा। इसको वापस से आप इसमें सेट कर सकते हैं, या फिर कोई मॉडल ऐसा वॉशिंग मशीन का आता है जिसमें पल्सेटर का बूश आप चेंज नहीं कर सकते हैं, पूरा सील रहता है। इसलिए आपको पूरा उसको पल्सेटर ही नया आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो आप इस तरह जैसे इसका आसानी से मिल जाता है, क्योंकि ये सैमसंग का वॉशिंग मशीन है, तो इसका बूश आसानी से मिल जाता है, तो इसका आप आराम से चेंज कर सकते हैं। तो आपको पल्सेटर चेंज करने का आवश्यकता नहीं है, आप सिंपल सा छोटा सा बूसा ही चेंज कर देंगे तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो वापस आप देखेंगे इसको अच्छी तरह से लगा दिया हूँ। इसको लगाने के बाद आप वापस उसमें फिट कर दे, बीच में आराम से बैठा ले, ठीक है। अब देखिए घूम रहा है, लेकिन अभी हम इसको चला के दिखाते हैं एक्चुअली ये कैसे काम करता है। ऐसा आवाज़ करता था पहले। और दोस्तों मेरा चैनल से जुड़े रहें, और बाकी वीडियो आपको देखना है एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, ओवन से जुड़ा, तो मेरा चैनल विजिट कर सकते हैं। तो उसमें आपको काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो मिल जाएगा, जो आपको फील्ड में काम करने में काफ़ी मददगार साबित होगा। तो इसको अच्छा से बैठा दें दोस्तों, और इसको जो स्क्रू है नट आप कस दें और पूरा तरह से टाइट कर दें, ताकि वापस ये चलते टाइम वापस स्लिप ना कर खुल के वापस ना खुले। तो इसको अच्छा से आप फिट कर दें। दोनों हाथ की मदद से आपको कस देना है। तो जैसे देखेंगे इसको मैंने पूरा टाइट कर दिया, अभी फुल हो चुका है। एक बार इसको अब चला के देखते हैं हम लोग कि लोड ले रहा है कि नहीं। तो देखिए इसको अभी हम लोग ऑन किए हैं, तो ये चल रहा है, लेकिन इसको थोड़ा सा लोड दे के देखते हैं। तो जैसे देखेंगे अभी हाथ पकड़ रहे हैं, लेकिन ये रह नहीं रहा है, ये हम छोड़ना पड़ जा रहा है, पूरा हार्ड हो गया है। पूरा लोड लेगा, कोई दिक्कत अब नहीं करेगा। जैसे देखिए पकड़े, लेकिन ये हम पकड़ नहीं पा रहे हैं, ये निकल जा रहा है, ठीक है। तो ये ओके हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस तरह से काम करना है। छोटा सा समस्या था, लेकिन थोड़ा आइडिया नहीं होने की वजह से समस्या बढ़ा जाता है, हमको पता नहीं चलता क्या चेंज करना होगा। तो इसको प्रॉब्लम कैसे पकड़े, तो बहुत छोटा सा वीडियो था और बहुत छोटा सा पार्ट चेंज करने से हो गया, लेकिन जानकारी नहीं रहने से ये काफ़ी समस्या हो जाता है। तो इसको पानी भी डाल के हम चला के देख ले रहे हैं क्या है नहीं है। तो देखेंगे पूरा तरह से ये चल रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं हो रहा है। पहले टाइम में स्लिप कर रहा था, रुक रुक के चल रहा था, रेगुलर चल नहीं रहा था। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, और इस तो मेरे चैनल से जुड़े रहे, वीडियो देखते रहे। तो थैंक यू दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।